चलो देखते हैं क्या नॉर्मल लकड़ी को लाखों वो बना सकते हैं। सबसे पहले मैं लकड़ियों की दुकान पे आ गया और मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा खरीद लिया और लेके काटने वाले पे ले आया और जैसा मैंने बताया वैसे ही काटने लगे। और ये कट नहीं रहता, लेकिन अंकल ने बहुत सारी अलग अलग मशीनें लगाकर फाइनली काट दिया। और फिर मैंने उसको शाइनिंग पेंट मार दिया और पूरी रात सूखने के बाद नॉर्मल पेचकस की मदद से 3 स्टैंड लगा दिया और उसके अंदर एक सर्कल टाइप का मिरर लगा दिया और एक छोटी सी रस्सी लगा दी। और ये वाला नॉर्मल गिलास नहीं है जो मैंने ऊपर से लगाया और अंदर लाइट लगा दिया और बाहर ऐसा दिख रहा था लाइट जलाने के बाद ऐसा। और अभी आपको इसके अंदर एक इल्यूजन दिखेगा कुएं वाला। और ये मैंने एक फास्ट फूड की दुकान के बाहर लगा दिया लोगों का रिव्यू लेने के लिए। I don't think it was amazing.